ऑस्ट्रेलियन पैरट गिव वे। जैसा कि आप लोगों को पता ही है कि हमने 100+ डक्स को गिव वे किया था और उस वीडियो के नीचे 500+ कमेंट्स आए थे कि भाई आप अपने प्लीज हैंडटेम ऑस्ट्रेलियन पैरट को गिव वे कर दो। तो मैं जल्दी से 12 हैंडटेम ऑस्ट्रेलियन पैरट को गिव वे के लिए ले आया जो कि आप लोगों को गिव वे करने थे। उनमें से 6 हैंडटेम पैरट को मैंने गिव वे कर दिया हुआ है, बाकी के 6 पैरट 10K पे गिव वे करूंगा। तो जल्दी जल्दी से 10K में शामिल हो जाएं और गिव वे का हिस्सा बन लें। सबसे पहले आपने लाइक करना है वीडियो को, चैनल को सब्सक्राइब करना है और नीचे प्यारा सा कमेंट करना है। मिलता हूँ आप लोगों से अगली वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज।